Hello everyone, subject for the day is English and we are on lesson 12, Manu Learns a Lesson. And today we'll be doing the reading of this chapter, okay? Aaj hum lesson 12, Manu Learns a Lesson ki reading karenge, alright? So I want you to take out your English book and open page number 74, okay? Let's write down today's date. Today is 21-2022. Lesson 12, Manu Learns a Lesson. Tick the pictures that show good habits. In pictures mein jo good habits hain, unhe hame kya karna hai? Tick karna hai, alright? So let's see. Eating junk food. Is eating junk food a good habit? अच्छी बात है जंक फूड खाना? नो, सो वी विल नॉट टेक इट. बाइटिंग नेल्स, अगेन दिस इज अ वेरी बैड हैबिट, सो वी आर नॉट गोइंग टू टेक दिस. टेकिंग अ बाथ एवरी डे, रोज नहाना, इट्स अ गुड हैबिट राइट, सो वी विल टेक इट. ब्रशिंग टीथ आफ्टर एवरी मील, अपने टीथ को ब्रश करना हर मील के बाद, इज इट अ गुड हैबिट? यस, सो वी विल टेक इट. लिटरिंग द रोड मीन्स सड़क को गंदा करना, इज इट गुड? नो इट्स नॉट गुड, सो वी विल नॉट टेक दिस. वॉशिंग हैंड्स बिफोर एंड आफ्टर मील्स, अपने हाथ धोना खाना खाने से पहले और उसके बाद, इट्स अ गुड हैबिट राइट, सो वी विल टेक इट. टॉकिंग व्हाइल ईटिंग, खाते टाइम आप बात करना, ओके, सो इज इट अ गुड हैबिट? जब आपके माउथ में कुछ हो, आप कुछ खा रहे हैं और आप खाते खाते बोलने लगे, तो इज इट गुड? No, it's not, right? It's a bad habit, so we will not take it. Picking your nose in front of others, is it a good habit? Apni nose saaf karna baki logo ke saamne, it's not a good habit, right? So we will not take it. Sharing your food, apna food share karna aur logo ke saath, it's a good habit, right? So we will take it. Now let's move on to page number 75. Let's read the words in the box first. Habits. What is the meaning of habit? I've told you. Habit means aadat. Sweaty. Sweaty means pasine wala. Muddy. Muddy means mitti wala. Washing. Washing means dhona. Watch. Watch means dekhna. Spots. Spots means dhabbe. Itching. Itching means khujli. Hurts. Hurts means dukhi. Okay? Doctor. Who is a doctor? हम डॉक्टर के पास जाते हैं जब हम बीमार होते हैं, right? डॉक्टर हमें मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं, okay? Tidy, tidy means साफ. Now let us read a play about a little boy who has bad habits. अब हम एक छोटे बच्चे के बारे में पढ़ेंगे जिसकी क्या है, बहुत सारी bad habits हैं. Scene 1, at Manu's home, मनु के घर पे. Manu comes home after a game of football. Manu ghar aata hai football game ke baad. He is sweaty, his clothes and shoes are muddy. Kya hua? Manu ko paseena aa raha hai aur uske kapde aur joote kaise hain? Mitti wale hain, unme mitti lagi hui hai. Mom, Manu, wipe your shoes on the mat. Put the clothes for washing, then take a bath. Mom, Manu ki mummy kya bolti hai? Manu, wipe your shoes on the mat. अपने पैर, wipe means पोछना. मनु की मदर क्या कहती है? अपने पैर मैट से पोछो. Put the clothes for washing. अपने कपड़े धोने के लिए डालो. Then take a bath. फिर क्या करो? जाकर नहाओ. Manu, no mom, I will sit under the AC. I will be fine. जब मनु की मदर बोलती है कि अपने जूते मैट से पोछो, कपड़े धोने डालो और नहाओ जाकर, तो मनु क्या बोलता है? नो मम, नहीं मम, आई विल सिट अंडर द एसी, मैं एसी के नीचे बैठूंगा. आई विल बी फाइन, मैं ठीक हूँ, मैं ठीक हो जाऊंगा. मम, देन वॉश योर हैंड्स, फेस एंड लेग्स एंड ब्रश योर टीथ. फिर मनु की मम क्या कहती है? Then wash your hands, face and legs. फिर क्या करो? अगर तुम्हें नहीं नहाना है तो क्या करो? अपने हाथ, मुंह और अपनी legs जो है उनको धो जाकर. And brush your teeth, और अपने teeth brush करो. Manu, I will do it later. Mom, let me watch TV.
फिर जब मनु की मम बोलती हैं कि अपने हाथ पैर और मुंह धो और ब्रश करो जाकर, तो मनु क्या कहते हैं, आई विल डू इट लेटर मम, मैं ये बाद में करूंगा, लेट मी वॉच टीवी, अभी मुझे टीवी देखने दीजिए। मनु गोज टू बेड विदाउट वॉशिंग हिज हैंड्स एंड फीट, ही डज नॉट ब्रश हिज टीथ। मनु क्या करता है, मनु टीवी देखने लगता है एंड मनु गोज टू बेड विदाउट वॉशिंग हिज हैंड्स एंड फीट, और मनु जो है वो सोने चला जाता है अपने हाथ और पैर धोए बिना। ही डज नॉट ब्रश हिज टीथ, और अपने टीथ भी वो ब्रश नहीं करता। सीन टू, अर्ली नेक्स्ट डे, मनुज रूम, मनु वेक्स अप क्राइंग। अगले दिन जल्द ही क्या होता है, मनु के रूम में का सीन है ये, ओके। मनु वेक्स अप क्राइंग, मनु रोते हुए उठता है। मम, व्हाई आर यू क्राइंग मनु, फिर मम जाती है मनु के पास, उससे पूछती है व्हाई आर यू क्राइंग, तुम क्यों रो रहे हो। मनु, देयर आर रेड स्पॉट्स ऑन माय बॉडी एंड दे आर इचिंग एंड माय टूथ हर्ट्स टू। जब मनु की मदर पूछती है कि तुम क्यों रो रहे हो, तो मनु क्या कहता है, देयर आर रेड स्पॉट्स ऑन माय बॉडी, मेरे बॉडी पर लाल धब्बे हैं एंड दे आर इचिंग, और उसमें खुजली हो रही है, एंड माई टूथ हर्ट्स टू, और मेरे दांत में भी दर्द हो रहा है। मम, डिड यू वॉश योर सेल्फ बिफोर गोइंग टू बेड लास्ट नाइट, तो मम क्या पूछती है, क्या तुमने धोया था अपने हाथ पैर और मुंह सोने से पहले रात। लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट पेज। मनु लुक्स सैड, नो मम, जब मनु की मदर उससे पूछती है कि तुमने अपने हाथ पैर और मुंह धोए थे, ब्रश किया था कि नहीं सोने से पहले, तो क्या होता है, मनु सैड हो जाता है और क्या बोलता है, नो मम, नहीं मम। मम, डिड यू ब्रश योर टीथ बिफोर गोइंग टू बेड लास्ट नाइट, फिर मनु की मम पूछती है क्या तुमने ब्रश किया था रात सोने से पहले। मनु लुक्स वेरी अपसेट, मनु बहुत दुखी दिखता है, नो मम, और क्या बोलता है, नहीं मम। ना उसने अपने हैंड्स, लेग्स और फेस वॉश किया और ना ही उसने ब्रश किया। मम, दिस इज वॉट हैपन्स इफ यू डू नॉट कीप योर सेल्फ क्लीन, तो मनु की मम क्या कहती है, दिस इज वॉट हैपन्स, यही होता है इफ यू डू नॉट कीप योर सेल्फ क्लीन, अगर आप अपने आप को साफ नहीं रखते हैं तो। मनु, आई एम सॉरी मम, आई प्रोमिस टू कीप माई सेल्फ क्लीन, फिर मनु क्या कहता है, आई एम सॉरी मम, मैं प्रॉमिस करता हूँ कि मैं अब से अपने आप को क्लीन रखूंगा, साफ रखूंगा। मदर टेक्स मनु टू द डॉक्टर, फिर मनु की मम क्या करती है, मदर क्या करती है, उसको डॉक्टर के पास ले जाती है। द डॉक्टर गिव्स मनु अ फ्यू मेडिसिन, डॉक्टर क्या करते हैं, मनु को थोड़ी मेडिसिन दे देते हैं, फ्यू मीन्स थोड़ी। शी टेल्स हिम टू स्टे नीट एंड टाइडी, और डॉक्टर क्या बताती है मनु को, कि तुम्हें साफ रहना है। एंड सिंस देन मनु कीप्स हिमसेल्फ क्लीन, और तब से मनु क्या करता है, अपने आप को क्लीन रखता है। ओके, सो व्हाट डिड यू लर्न, आपने क्या सीखा इस चैप्टर से, मनु ने अपनी मम्मी की बात नहीं मानी, उसने अपने आप को क्लीन नहीं रखा, वो मडी था, स्वेटी था, उसको पसीना आ रहा था, उसके ऊपर मिट्टी लगी हुई थी, तो उसकी मम्मा ने बोला कि अपने आप को साफ करके सोना, टीथ ब्रश करके सोना, लेकिन उसने नहीं किया ऐसा, तो क्या हुआ, वो बीमार हो गया, राइट। सो वी शुड कीप आवर सेल्फ क्लीन, हमें अपने आप को साफ रखना चाहिए। ओके, सो लेट्स रीड द चैप्टर वंस मोर। सीन वन, एट मनुज होम, मनु कम्स होम आफ्टर अ गेम ऑफ फुटबॉल, ही इज स्वेटी, हिज क्लोथ्स एंड शूज आर मडी। मम, मनु वाइप योर शूज ऑन द मैट, पुट द क्लोथ्स फॉर वॉशिंग, देन टेक अ बाथ। मनु, नो मम, आई विल सिट अंडर द एसी, आई विल बी फाइन। मम, देन वॉश योर हैंड्स, फेस एंड लेग्स एंड ब्रश योर टीथ। मनु, I will do it later, mom. Let me watch TV. Manu goes to bed without washing his hands and feet. He does not brush his teeth. Scene 2. Early next day. Manu's room. Manu wakes up crying. Mom, why are you crying, Manu? Manu, there are red spots on my body and they are itching. And my tooth hurts too. Mom, did you wash yourself before going to bed last night? Manu looks sad. No, Mom. Mom,
Did you brush your teeth before going to bed last night? Manu looks very upset. No, Mom. Mom, this is what happens if you do not keep yourself clean. Manu, I am sorry, Mom. I promise to keep myself clean. Mother takes Manu to the doctor. The doctor gives Manu a few medicines. She tells him to stay neat and tidy. And since then, Manu keeps himself clean. Manu keeps himself clean. Okay? So this is all for today. You have to read this chapter at least twice or thrice. Aap is chapter ki do ya teen baar reading karenge. All right? This is all for today. Thank you.